अस्सलाम वालेकुम, की हाल चाल है ताडा? ठीक ठाक हो तुसी सारे? कैसी तबीयत है ताडी सारिया दी? अल्लाह करे तुसी सारे हसते रहो ते वसते रहो। ते महकमा मौसमियात तानू आज बड़ा खबरदार कर रहा है कि बार बड़ा बई तूफान आया होया हवावां दा, ते हो सकदा है इहदे विच वी आवाज़ां आ जाण, क्योंकि मैं कोशिश तो करांगी मैं जरा तेज बोला ताकि बाहर का जिहड़ा शोर आ रहा हवावां दा इहदे विच रिकॉर्ड ना होवे। पर बड़ा शदीद तूफान आया रात दा, इन्ने हवावां चलदियां डजन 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 डजन, सारियां चीज़ां रात नूं साडे बिन वगैरह जिहड़े बाहर पए ने सब उड गईआं, हवा दल खुल के किचरा सारा बिखर गया। तो बड़ा शदीद किस्म का तूफान है, तो काफ़ी ठंड भी है, तो इस तो फिर हो सकता है ये अज तुम आवाज़ा डिस्टर्ब कर। तो मैं तुम्हें पहले ही दस दिनी हाँ, खबरदार कर देनी हाँ। तो चलो पहले मैं बड़ी कोशिश की सुबह की, यकीन मनो काफ़ी लेट भी मैं हो गई इसी चक्कर में कि थोड़ी जी शायद हवा रुक जाए तो मैं फिर रिकॉर्डिंग करा, पर नहीं हवा नहीं पी रुकती। तो फिर मैं क्या चलो भाई हूँ जो भी है तुम आवाज़ा शोशा दी आवाज़ा शायद तन आन ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸੌਂਦੇ ਜਾਈਓ ਤੇ ਨਾਲੋ ਨਾਲ ਹੁਣ ਬਾਰਿਸ਼ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਤੇ ਚਲੋ ਜੀ, ਇਹ ਤੇ ਮੌਸਮ ਦਾ ਅਹਿਵਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ, ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ ਨਾਇਆਬ ਜ਼ਮਾਨਿਆਂ ਦੇ, ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਮੌਜੂ ਅਸੀਂ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮੁੰਤਖਬ ਕਰਨੇ ਆ, ਕੋਈ ਵੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੋਚ ਲੈਨੇ ਆ ਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਤਾਜ਼ਾ ਕਰ ਲੈਨੇ ਆ ਕਿ ਉਸ ਹਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ। ਤੇ ਉਹ ਨਾਇਆਬ ਜ਼ਮਾਨਿਆਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆਇਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਂ, ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਂ, ਕਾਫੀ ਉਦੋਂ ਇੱਕ ਪੁਤਲੀ ਤਮਾਸ਼ਾ ਆਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਪੁਤਲੀਆਂ ਨਚਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਸਨ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਮਾਸ਼ਾ ਦਿਖਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਬੱਚੇ ਫਿਰ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਸਨ ਅਤੇ ਉਹ ਪੁਤਲੀਆਂ ਇਸ ਇਸ ਕਰਕੇ ਨੱਚਦੀਆਂ ਸਨ, ਹਰਕਤ ਕਰਦੀਆਂ ਸਨ, ਬੱਚੇ ਬੜਾ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਸਨ। ਉਹ ਪੁਤਲੀ ਤਮਾਸ਼ੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਹੁਣ ਤਕਰੀਬਨ ਗਾਇਬ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਹੁਣ ਕਦੀ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਸਾਡੇ ਵੀ ਸਕੂਲ 'ਚ ਆਉਂਦਾ ਸੀ। ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਮੈਦਾਨ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਕਦੀ ਕਦੀ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਮਹੀਨਿਆਂ ਬਾਅਦ ਜਾਂ ਕਿ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਲੱਗਦਾ ਹੋਏਗਾ ਮੈਨੂੰ, ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਕ ਇਹ ਤਾਂ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇੰਨਾ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਂ ਕਿ ਪੁਤਲੀ ਤਮਾਸ਼ਾ ਦੇਖਣਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਧਾਗਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪੁਤਲੀਆਂ ਸਾਰੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਚਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਫਿਰ ਸਿਰ ਹਿਲਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਨੱਚਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਸਾਨੂੰ, ਯਕੀਨ ਮੰਨੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਇੰਨਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਧਾਗਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਧਾਗੇ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਬੰਨੇ ਨਜ਼ਰ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਸਨ, ਬੜਾ ਸੀ ਬੜੀ ਉਹ ਮਹਾਰਤ ਉਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਦੀ, ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਕਿ ਹਰ ਜੁਮਲੇ 'ਤੇ ਉਹ ਪੁਤਲੀ ਨੇ ਸਿਰ ਵੀ ਹਿਲਾਉਣਾ ਹੈ, ਕਿਤੇ ਬਾਂਹ ਹਿਲਾਉਣੀ ਹੈ, ਕਿਤੇ ਸਲਾਮ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਕਿਤੇ ਉਹਨੇ ਡਾਂਸ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਕਿਤੇ ਉਹ ਬੜਾ ਇੱਕ ਮਜ਼ਾ ਆਉਂਦਾ ਸੀ, ਬੜੇ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਦੇਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਪੁਤਲੀ ਤਮਾਸ਼ਾ। ਹੁਣ ਕਦੀ ਨਜ਼ਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਮੁਹੱਲਿਆਂ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਸਨ, ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਸੀ। ਔਰ ਸਕੂਲਾਂ ਵਾਲੇ ਵੀ ਖਾਸ ਇਹਤਮਾਮ ਕਰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁਤਲੀਆਂ ਦਾ ਦਿਖਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਸ਼ੋਅ ਦਿਖਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤਾ ਪਹਿਲੇ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿ ਬਈ ਪੁਤਲੀ ਤਮਾਸ਼ਾ ਦੇਖਣਾ ਵੀ, ਉਹ ਥੋੜ੍ਹੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਰੁਪਿਆ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਪੈਸੇ ਲਿਆ ਕੇ ਟੀਚਰ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾ ਦੇਣੇ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਪੁਤਲੀਆਂ ਵਾਲੇ ਆਉਂਦੇ ਸਨ, ਉਹ ਫਿਰ ਸਕੂਲ 'ਚ ਤਮਾਸ਼ਾ ਦਿਖਾਉਣਾ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਮੁਹੱਲਿਆਂ 'ਚ, ਲੇਕਿਨ ਦੇਖਦੇ ਜ਼ਰੂਰ ਹੁੰਦੇ ਸਨ। ਬਹੁਤ ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਫ਼ਾ ਦੇਖਿਆ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਫ਼ਾ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਦੇਖਿਆ ਹੈ ਵੀ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਪੁਤਲੀਆਂ ਨੱਚਦੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਔਰ ਹਰਕਤਾਂ ਕਰਦੀਆਂ, ਔਰ ਖਾਸ ਕਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਲਹਿੰਗੇ 'ਚ ਪਾਏ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਫਰਾਕਾਂ ਜੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਗੁੱਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਇਸ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਸ ਇਸ ਕਰਦੀਆਂ ਨਾ ਪੁਤਲੀਆਂ, ਉਹ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਦਿਲ ਫਰੇਬ ਮੰਜ਼ਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟੋਇਸ ਆ ਗਏ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਕੋਲ, ਔਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਉਹ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨਾਇਆਬ ਹੋਏ ਜਦੋਂ ਪੁਤਲੀਆਂ ਸਾਹਮਣੇ ਤੁਹਾਡੇ ਰਕਸ ਕਰਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਨ, ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਰਕਸ ਦੇਖਦੇ ਸਭ ਪੁਤਲੀਆਂ ਦਾ। ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਟੀ ਵੀ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਦੌਰ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟੀ ਵੀ 'ਚ ਕਿਤੇ ਇੰਟਰਨੈੱਟ 'ਤੇ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ੋਅ ਆਉਂਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਬੱਚੇ ਜ਼ਰੂਰ ਅੱਜ ਵੀ ਦੇਖਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਪਰ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਸੀ, ਉਹ ਬੱਚੇ ਲਾਈਵ ਦੇਖਦੇ ਸਨ, ਉਹ ਚੀਜ਼ ਬਿਲਕੁਲ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ। ਸਕੂਲ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਫਿਰ ਆਉਂਦੀਆਂ ਸਨ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਬਹੁਤ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਸਨ, ਅਤੇ ਉਹ ਦੱਸੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਘੱਟ ਹੋਇਆ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਟੀ ਵੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਆ ਗਿਆ ਇਕੱਲੀਆਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਕੈਸਰ ਫਾਰੂਕ ਉਹਦੇ ਸਨ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਇੰਨਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਸ਼ੋਅ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਕੱਲੀਆਂ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ, ਅੰਕਲ ਸਰਗਮ,
ਹੈਗਾ ਮਾਸੀ ਮੁਸੀਬ ਤੇ ਤੇ ਉਹ ਹੈਂਡਸਮ ਉਹਦੇ ਕਿਰਦਾਰ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਉਹ ਲਾਜਵਾਬ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੀ, ਇੰਨੀ ਉਹਨੇ ਸ਼ੋਹਰਤ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀ ਉਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੇ ਕਿ ਹਰ ਕੋਈ ਦੀਵਾਨਾ ਸੀ, ਵੱਡਾ ਕੀ ਛੋਟਾ ਕੀ ਸਭ ਕੁਝ। ਉਹ ਕਲੀਆਂ ਅੰਕਲ ਸਰਗਮ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਤੇ ਇੰਨਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋਇਆ ਨਾ ਕਿ ਬਸ ਫਿਰ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰਾਂ ਸੀ ਉਹ ਕਿਰਦਾਰ ਆਉਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਆਸਾ ਸਾ ਕਰਕੇ ਸਿਰ ਹਿਲਾਉਂਦਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਅੰਕਲ ਸਰਗਮ, ਤੋਂ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ। ਔਰ ਹੈਗਾ ਔਰ ਮਾਤੀ ਇੰਨੀ ਓਏ ਨਾ ਮਾਨੀ ਮੈਂ, ओए ना मानी मैं तेरा कख ना रवे ना मानी मैं ओ ना मानी मैं जो कहती सी ना मासी मुसीबत, तो मासी मुसीबत का भी किरदार बड़ा जबरदस्त होता सी। सब बड़े शौक ना देखते होंगे सर कि जो कलियां प्रोग्राम आता सी, एक समझो किस्म का ब्लॉक बस्टर जो होंगे ना वो शो सी, हो कि अगर पाकिस्तान च किसी बाहर के मुल्क में इन्ना च कामयाब शो होंगे या मेरा ख्याल है किसी होर जगह पाकिस्तान तो बाहर कितने होंगे, तो उस उन्होंने किरदारों के पता नहीं की बन गया होंगे, पार्क बन गए होंगे उन्होंने किरदारों के। और इतने जिम्मे एक बनाते हैं करैक्टर और फिर उस करैक्टर को इन्ना किया जाता है कि वो बैग भी आ जाते हैं, हर शायद उत्तर उस करैक्टर को छाप देंगे ने, बच्चों के जुतियां से कपड़िया से बैग से ज्योमेट्री से की चेयर हर चीज़ से तक कोई कुछ ना कुछ तो जरूर खरीदेगा अपने पसंद का। तो अगर अंकल सरगम कितने इतने कितने होंगे ना तो हूँ तक तो पता नहीं अरूज पा चुकिया होंगे, पर पाकिस्तान ही बहुत अरूज पाया, लेकिन उन्नी मतलब उन्होंने नहीं रही कि जिन्ना शो बंद हो गया और उस तो बाद फिर वो हले भी लोगों के दिलों में शो जिंदा वे कि अंकल सरगम ऐसा सा सिर हिला के कदों ऐसा करके बोलता हूँ सी थोड़ी भारी जी आवाज़ ना, ते हैगा हैगा भी किरदार बहुत अच्छा सी। देखो तुम्हारा नौमी कितना उदास हैगा, हड हराम एक किरदार सी हड हराम, ते ओ फिर हड हराम भी होंदा सी ते हैगा नू कहना सी ए हड हराम आ जा नौमी के पास आ जा, देखो तुम्हारा नौमी कितना उदास हैगा हैगा हैगा। तो हैगा भी बड़ा दिलचस्प किरदार सी, ऐसा ऐसा करके सिर हिलाता हुंदा सी बड़े, तो इन्ना शौक ही करे कि इन्ना शौक ना प्रोग्राम देखिया जांदा सी कि बहुत उन्हें शोहरत हासिल की थी सिर्फ अपनी पुतलियां दे हवाले ना कि इस तरह उन्होंने किन्नी महारत होंदी है कि इस तरह हाथ दे नाल ही इस तरह करके वो बिल्कुल ऐसा लगता भी होंगी पुतली होंगी वो कि कहते ने पपट गुड्डा बनाया होंगे जड़ा, लेकिन वो हर उसते उन्हें सिर भी हिलाना वे उन्हें असल गल भी करनी है उन्हें इस ऐसा करना है, तो बड़ी चलाने वाले की बड़ी महारत होंगी है कि उन्हें उन्होंने चलाना किस तरह में। इस तरह फिर वो पुतली तमाशे और जो टीवी पर भी आता सी, फिर एक बच्चों वास्ते होर भी आता सी सेसमी स्ट्रीट, उहदे विच भी पुतलियां काफ़ी होंदिया सन, वह बच्चों वह भी काफ़ी मकबूल होया सी प्रोग्राम, वह पर वो इंग्लिश विच होंदा सी तो लेकिन लोग बच्चे देख लेंदे सन क्योंकि पुतलियां तो ऐसिया ने ना कि किसी भी जुबान छोड़ कुछ पुतली जो हिलदी है करदी है बच्चे खुश होंदे ने, करैक्टर ऐसे होंदे ने तो देख लिया जांदा वे, तो वह भी प्रोग्राम बड़ा मशहूर होया सी। पर पुतली जिहड़ा कलियां प्रोग्राम सरे फहरिस्त, उस तो बाद फिर कोई ऐसा शो या कोई ऐसी चीज़ आई नहीं, किसी ने कोशिश ही नहीं की कि उन्हों जिंदा रखिए करिए किसे कभी कभी इस तरह मैं पढ़ लेनी है खबरों में कि किसी जड़ा हॉल होंदा वे अलहमरा या इस तरह कोई ऐसा बड़े हॉल में कभी कोई ऐसा याद ताज़ा कर लेंदा है कोई ऐसा प्रोग्राम हो जाता वे, लेकिन उस लेवल दीयां चीज़ां ख़त्म हो गई ने जिवें स्कूलों च जाके यह चीज़ा दिखाईया जांदियां सी या टीवी के उपर कामयाब शो किया जाता सी, वो अंकल सरगम का किरदार और चीज़ा सब उन्होंने ख़त्म हो गया दौर, पर ना बड़ा हालांकि पुतली की पुतली ने तो कभी भी बई और नहीं होना, तो तुम जिंदा भी रख सकते हो उन्हें तो ऐसा ऐसा करके ताड़े इशारिया दे सिर हिलाना वे, पुतली का सब तो बड़ा फायदा यही होंदा वे कि पुतली हर चीज़ से हर इशारे ते हाजिर होंगी, जिस तरह तुम उन्होंने नचाते हो वो पुतलियाँ नचदियाँ ने, तो वो जी कामयाब मिसाल जी है अजकल साड़ी सियासत में नज़र आती है कि पुतलियाँ दस्तियाब होंदिया ने और नचाण वाले उन्होंने नचाते ने, लेकिन यह जड़े स्कूलों में आते सन शो वो बिल्कुल ख़त्म हो गए ने, बिल्कुल पुतली तमाशा बिल्कुल इस तरह हो गया, जो पुतलियाँ जी गुत्तां कीतियां होंदिया सन बड़िया जबरदस्त होंदिया सन। तो पुतलियाँ के हवाले ने गल हो गई, तो फिर एक होर
पसीना फिर बहुत आ रहा, हालांकि बाहर इन्नी ठंड है, पता नहीं बई मैनू इस गल की समझ ही नहीं लग रही। ते जिहड़ा एक हुंदा सी मैजिक शो, मैजिक शो भी हुण बिल्कुल नायाब हो गया है। स्कूलों में आते सन मैजिक शो, वह भी बड़े जबरदस्त होंगे सन। यकीन मनो बच्चे इन्ने हैरान होंगे सन कि भी यह की हुंदा पिया साढ़े सामने। वो ऐसा करके टोपी लाता सी, कबूतर निकल आता सी, ऐसा करके ऐसा करना, फुल कढ़ के पेश कर देना, ऐसा करना और रिबन कढ़ देनी। वो इन्ना हैरान हो के असीं देखने होंगे सर कि होंदा किस तरह। और वाकई बचपन का दौर ऐसा सी कि लगता सी कि भी वाकई हकीकत जे ए साढ़े सामने जरा कर रहे हैं। हालांकि ट्रिक्स होंदिया ने, लेकिन इन्नी सफाई दे नाल, इन्नी महारत दे नाल वो करते हैं मैजिक शो। जड़े करते हैं मैजिक शो हले भी होंगे ने, लाजमी जी गल है, खत्म नहीं हुए ने, दुनिया भर च होंगे ने मैजिक शो, लोग देखते हैं। लेकिन उन्होंने ना वो चीज़ बदल गई है कि पहले स्कूल लेवल तक होंगी सी कि स्कूलों में आके मैजिक शो दिखाए जाते सन। असी भी अपने बचपन स्कूल में ही देखा हुआ मैजिक शो, जरा वो आते सन मैजिक वाले और बच्चों सारे सब बिठा लिया जाता सी, ते बार ग्राउंड वेच दे फिर मैजिक शो दिखाया जाता सी। वो चीज़ खत्म हो गई हुण किसी ना किसी हवाले ना, हुण लोग मीडिया ते इंटरनेट ते देखते हैं कि होया कितने भी दुनिया के हिस्से च मैजिक शो होया तुसी देख सकते हो। इन्ना टैक्नोलॉजी का फायदा वे कितने भी कोई चीज़, कोई गाना, कोई चीज़ हो और तुसी उन्हों आराम नाल देख सकते हो। पर है वे कि जिहड़ा इस तरह डायरेक्ट देखते सन बच्चे स्कूलों च बैठ के, वो चीज़ खत्म हो गई। हुण स्कूलों च मैनू कदी नज़र नहीं आया। हो सकता किसी स्कूल च होंदा हो, मेरे इलम विच बहरल नहीं है क्योंकि जो साढ़े बच्चे पढ़ते हैं फैमिली के, उन्होंने मैं पुछती रहनी हाँ। तो ऐसा कोई मैजिक शो वगैरह वो कहते हैं असी तो नहीं कभी देखिया, तुसी अपने वो देखिया हो देखिया हो। वो फिर जमाने नायाब होए कि जदों तुहानू ऐसा करके ओ कबूतर आ जाता सी, ऐसा करके फुल पेश कर दिता जाता सी, इस करके इस करके इस करके वो एक रुमाल कढ़ के फड़ा देंगे सन, दिखा देंगे सन तुहानू कोई रुमाल निकल आया वे। तो इन्नी हैरत दे नाल वो चीज़ां देखियां जांदियां सन कि भैया कित्थों निकल आते हैं रंग बिरंगे रुमाल, तो रंग बिरंगियां रिबना, तो कबूतर, तो सेब निकल आता सी, कभी आंडा निकल आता सी किसी जेब चो, तो बच्चे बड़े हैरान होकर देखते सन। वो जमाने नायाब होए कि जदों पुतली तमाशा ते मैजिक शो स्कूलों में होंदा सी और बच्चे बड़े खुश होकर देखते सर। हर बच्चे जड़ा ना उस अपना हिस्सा पाता सी, लोग देख के एक एक दो दो रुपया दे के फिर तफरी हासिल करते सर, बड़ी अच्छी तफरी सी। तो इस तरह लेकिन हुण वो चीज़ा नहीं रही। बहरहाल इंटरनेट पर हर चीज़ तुम दस्तियाब है, यूट्यूब पर हर चीज़ पई है, क्लिक करो देख लो। भला यूट्यूब वालियां दा जिन्होंने इन्नी आसानी कर दी है, गूगल है, यूट्यूब, इन्होंने तो भाई वो कहते फटे ही चक दिते ने। हर शायद तुसी जो मर्जी दुनिया की देखनी ना कि गूगल के वेड़े च वड़ो तो यूट्यूब पर जाओ, कि शायद तुहानू नहीं मिलेगी, हर शायद तुहानू मिल जाएगी। पर है वे कि वो जमाने, वो नायाब जमाने, वो सानू भुलदे नहीं ने। उन्होंने असं याद करने कि जो अखा के सामने पुतलियां नचदियां सन, रक्स कर दियां सन, और फिर बोलण वाले नाल नाल डायलॉग बोलते सन, ते नाल नाल पुतलियां उन्हां दे इशारियां ते नचदियां सन, ते सिर हिलांदियां सन, ते इस तरह करके जिहड़ा उन्हां दा ऐसा करके हुंदा सी ना, ऐसा करके ऐसा, वो बड़ा प्यारा लगदा सी जदों वो ऐसा पुतलियां खास कर इस तरह कर दियां सन, इस तरह ऐसा। वो सीन मैनूं बड़ा प्यारा लगदा हुंदा सी, कि बहुत ही खूबसूरत लगदा सी वो सीन। पर है वे वो जमाने हुण नायाब होए, हुण असीं पुतलियां भी देखने हाँ, लेकिन पुतलियां हले भी हैगियां ने, पर उन्हां दी थोड़ी जी किस्म बदल गई है, थोड़ी जी हकीकी पुतलियां आ गई ने। वो जड़ी कपड़े दियां बणदियां सन पुतलियां, तो जिन्हां नूं सोहणे सोहणे कपड़े पवाए जांदे सन, वो पुतलियां पिछे रह गई ने। हुण जिहड़ियां ने हकीकी पुतलियां दा दौर है, ते वो इशारियां ते नचदियां भी ने, ते नाच मेरी बुलबुल पैसा मिलेगा, तो उन्होंने फिर पैसा मिलता वे नचण का, तो वह फिर बड़ा खुश हो के रक्स पेश कर दिया ने। उन्होंने रक्स जड़ा वे वह देखने के काबल है कि पुतलियाँ बहुत ज़्यादा दस्तियाब ने। तो फिर मैं चल रही हाँ पुतली के हवाले के नाल, जड़िया मेरे जेहन च गल्लां सन ना, तो फिर मैं तुहाडे शेयर कर ली हाँ, क्योंकि इन्ना सानूं शौक हुंदा सी उदों, इन्ना सानूं शौक हुंदा सी कि सवेरे जिदन तो असीं पैसे जमा करा दिंदे सन ना, कि वह जाके फिर वह किताब खुलती सी, एक कॉपी खुलती सी, टीचर सारे नाँ के अगे लिखी जाती सी, और फिर जो सारे पैसे कट्ठे हो जाते सन फिर बई बड़ा हुंदा सी इंतजार कि बस हुण छेती ना सी देख लईए, मैजिक शो देख लईए, पुतली तमाशा देख लईए। उन्नी ही शौक न चीज़ा देखिया जांदियां सन,
और दस्तियाब होंगे सब बच्चिया तो, और बच्चे को इस तो सिवा तफरी होर कोई नहीं सी कि आप मैजिक शो देख लेंगे सन या पुतली या कभी कभी सर्कस कितने लगता सी तो देख लेंगे सन। यह चीज़ा ही उदो मेले ठेले हो गए इस तरह दीज़ा झूले लग गए कभी उस जमाने के बच्चों दई खुशियां सन तो बेचारे इन्हों से खुश हो जाते सन। अजकल के बच्चों इन चीज़ा दस्तियाब ने पर एवें फिर भी नक् उन्हों का सीधा नहीं हों भाई वो कहते हैं ए की तो ओ की तो ओ की असी तो बस छोटे सारिया सारिया छोटी छोटिया चीज़ों तो खुश हो जाने वाले बच्चे। तो हूँ मैं चल रही हाँ देखो तुम बारिश की आवाज़ आ रही मैं कैमरा चुक के ना तुम थोड़ा जहा दर्शन करा दिनी दे तेरे हुए सवेरे दर्शन दिन बदिया नंगूगा ते बदिया नंगूगा दिन कितने वधिया लंघना वे दिन इन्नी सर्दी ईमान नाल अंदर बैठे बैठे जुड़ गए हाँ कि भाई बाहर दे निकलण का कोई तसव्वुर नहीं। तो मैं हूँ उठ के कैमरा चुक रही हाँ तो तुम थोड़ी जी नज़ारा करा देनी हाँ तुम ए ना समझियो कि मैं झूठ बोलिया मैं कोई झूठ बोलिया कोई ना कोई मैं कुफुर तोलिया कोई ना बई कोई ना हर गल का तो गाने याद आ जाता है। तो चलो मैं तुम चुक के दिखानी हाँ तो फिर तुम देखो जरा आए मौसम रंगीले सुहाने जिया नहीं माने तू छुट्टी लेके आ जा बाल माँ हो।